बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बिश्राहली सदरी वयस्सिरली अम्री वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ुरान की आयतों में आप, क़ुरान की आयतों में आप उनकी तिलावतों में आप, यासीनो ताहा हल्लता सल्ले अला मोहम्मदिन सल्ले अला नबीयना सल्ले अला मोहम्मदिन। क़ुरान तेरा ज़िक्र है, क़ुरान तेरा ज़िक्र है, तेरा पसीना इत्र है, यासीनो ताहा हल्लता सल्ले अला मोहम्मदिन सल्ले अला नबीयना सल्ले अला मोहम्मद। बिल्लाहि समीन अली मिन शैतान लाइन रजीम, बिस्मिल्लाहि रहमान रहीम। इन अल्लाह व मलाइकतहु यसल्लुना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذو الجلال والاكرام। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। To all the participants, we are back to our Quran time and I am doing Yasin series and today is my 6th talk on it. What I have done before with y'all is that I started with Sami'ul Wahi, that was the translation of seen, and Sami means the one who listens and Wahi is the revelation. So what is the revelation of Allah is heard by the Prophet, that is his name, the name of the Prophet which is Sami'un Wahi, the one who hears the revelation. The second I did was the Qalbi Quran. Yasin is the heart of the Quran. And the third that we did was Zawje Batule Uzra, okay, how Surah Yasin talks about pairs, and then it talks about the perfect pair which we cannot ever understand, and that is the secret of that ayat, and that secret is the pair of Mawla Ali and Bibi Fatimatu Zahra Salamullah Alayha. And then what we did was the saying of the Prophet again through Yasin, which was where he compares the Ahle Bayt with the Ark of Noah. And he says, Mere Ahle Bayt ki misal kashti-e-nuh ki misal hai, jo koi is pe sawar hoga wo paar lagega aur jo koi bhi ise chhod dega wo doob jayega. That was our fourth discourse. And what we did last time was the seven mubeens. And in that I gave you all the seven, the meaning of the significance of seven in the Quran and the meaning of mubeen in the Quran. And I took a hadith from Mawla Ali where he says that we, the imams, are the tafsir, the ta'wil, and the tanzeel of the Quran. Means we are the explanation, we are the inner meanings, and we are the revelations of the Quran. And through that, I took the seven mubeens. And I did the seven mubeens on the first level, applying it to self. And the second level, it applied to the day of Ashura. Today, what we are going to do is, today I've
chosen the subject of Jafar-e-Tayyar from the surah, and the ayat numbers are 13th and 14th. In ayat number 13, the Quran reads, وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ is ja'ahal mursalun. What does it mean? It means ke give them the example of the people of the city when the messengers came to it. So it is talking about a particular city, and in that city Allah had sent two apostles or two messengers. But what happened to the messengers talks about the second verse. And the second verse said, is arsalna ilayhim usnayni fakazzabuhuma fa'azzazna bisalisin. Faqalu inna ilaykum mursalun. So what happened in the city when there were two messengers who had come into the city? The people of the city, the population of the city, denied their messengership. So Allah strengthened the two messengers with the third one. Now, what do you understand with this? According to the translations of Agha Poya, it says that when it is the time, in the time of Jesus, in the time of Janabe Isa, Isa used to send his people, his apostles, all over to guide the people towards guidance. So when this city, which is spoken about, was in the north of Syria at that time, it was a part of Greece, and it was known as Antioch City. और यहाँ पर जनाबे ईसा ने दो apostles भेजे थे, दो अपने नुमाइंदे भेजे थे, और वो जब वहाँ पर आए थे, अब मौजज़ों के साथ आए थे, और जब वहाँ पे वो आए, तो जब वो सिटी में एंटर हो रहे थे, जब उस शहर में दाखिल हो रहे थे, तो जो वहाँ पर रहता था, एक शेपर्ड, उसने कहा कि आप कौन हैं? उन्होंने कहा कि हमें पैगंबर ने भेजा हुआ है, हम अल्लाह की तरफ से आए हैं, और हमारे पास मौजज़ा है कि हम अंधों को बिनाई देते हैं और बीमार को शफा देते हैं, और जो कोढ़ी होते हैं वो हमारी मौजज़े से शफायाब हो जाते हैं। और आप देखेंगे ये सारे जो मौजज़े ये बयान कर रहे हैं, ये जनाबे ईसा के मौजज़े हैं। लेकिन मौजज़ा ऐसा होता है जो उनके राइटफुल हेयर्स होते हैं, जैसे रसूल खुदा के जो भी वारिस हैं, 12 इमाम उनके वारिस हैं, तो जो रसूल खुदा के पास मौजज़ा है, वो उनके पास भी मौजज़ा है। तो ये बात हमें ये आयत जाहिर करती है। तो जब ये लोग आते हैं और ये लोग इस बात का दावा करते हैं कि इनके हाथ में मौजज़ा है, तो वो कहता है कि मेरा बेटा जो है वो बचपन से नाबीना है, उसकी आंखें नहीं है, आप उसके साथ मौजज़ा करिए और वो बीमार है, आप उसे शफायाब करिए। ये आते हैं उस बच्चे के पास, दुआ करते हैं अल्लाह से, और वो बच्चे की बिनाई आ जाती है और वो बच्चा जो है वो बिल्कुल सेहतयाब हो जाता है। तो अब जब ये बात जब एक वहां पे रहने वाला मोमिन देखता है, दिस इज 6 सेंचुरीज प्लस रसूल खुदा का के जमाने के, तो वहां पर एक कहते ना, उन्हें हम कहते हैं मोमिन आले यासीन, मोमिन यानी जो ईमान लाए। तो वो इतने साल पहले रसूल खुदा पे ईमान लाए थे, उनका नाम था हबीब, उन्हें हबीब नजार भी कहते हैं। तो वो इन पे ईमान ले आए, इन पैगंबरों पे, और इनकी बात मान ली और वो राहे हक पर आ गए। लेकिन वहां का जो बादशाह था वो बुत परस्त था, ही वॉज इन टू आइडल वर्शिप। तो जब ये लोगों के मौजिज़े देख देख के लोग ईमान लाने लगे, तो उस बादशाह ने इन दोनों को पकड़ा और दोनों को कैद कर दिया। अब इन दोनों के नाम जो थे, इन दोनों के नाम थे जॉन एंड जोना, दो जिसकी बात हम कर रहे हैं, जो 13th वर्स की हम बात कर रहे हैं कि दो पैगंबर अल्लाह ने भेजे कि जिनको
शहर वालों ने झुटला दिया। तो इनका नाम था जॉन और जोना, और वहां का बादशाह जो बुत परस्त था उसने इन्हें पकड़ के इन्हें कैद कर लिया। जब इन्हें कैद कर लिया और जनाबे ईसा को इस बात की खबर पड़ी, तो जनाबे ईसा ने एक थर्ड रिप्रेजेंटेटिव को भेजा, एक थर्ड रसूल को भेजा इनको हेल्प करने के लिए, तीसरे को। तो दैट इज व्हाट द आयत सेज, द आयत नंबर 14 व्हिच सेज इज अरसलना इलैहिम उसनैन फकज़्ज़बूहुमा फअज़्ज़ज़ना बिसालिसिन। इसका मतलब है कि जब हमने भेजे थे उनके पास दो रसूल, उन्होंने उन दोनों को झुटला दिया, तो फिर हमने वो दोनों को ताकत दी, अज़्ज़ज़ना, अज़्ज़ज़ यानी ताकत दी, उन्हें माइट दी, उन्हें स्ट्रेंथ दी विद द थर्ड वन। तो जो थर्ड वन थे उनका नाम था साइमन। और ये सारे सेंट्स हैं, अगर आप जाएंगे जानेंगे बिब्लिकल सेंट्स दे आर, और क्रिश्चियनिटी में बाइबल में इनके नाम पाए जाते हैं। तो ये साइमन जब यहाँ पे आए तो इनका जो अंदाज था अब दीन सिखाने का ये अलग था, वो दोनों की तरह नहीं था। इन्होंने अपने मजहब को जाहिर नहीं किया और बादशाह से जाके मिले, और जब बादशाह से जाके मिले और बादशाह से कुछ ऐसी बातें की जो बादशाह को इनकी बातें बहुत पसंद आई, और बादशाह की ये कॉन्फिडेंस, बादशाह को इन पे कॉन्फिडेंस हो गया। देखिए इसे ही हम कहते हैं तकैया, वी द फॉलोवर्स ऑफ द ओरिजिनल फेथ वी बिलीव इन तकैया, कि जहां पे जान का खतरा हो, जहां दीन की बात आए तो कहीं कहीं पे तकैया वाजिब हो जाता है। तकैया आपको पता है ना, अपने दीन को जाहिर नहीं करना। तो उसने अपने साइमन ने जो अपने दीन को जाहिर नहीं किया और छुपाए रहा, यहां तक कि उसने बादशाह का इतना कॉन्फिडेंस ले लिया। आप देखिए, हम जब स्कूल जाते थे तो हम एक गेम खेलते थे, और यू नो ये जितने गेम्स थे, दिस यूरोपियन गेम्स, दिस इंग्लिश गेम्स और द नर्सरी राइम्स, दे ऑल हैड सम स्टोरीज बिहाइंड इट। तो ये जो गेम होता था, हम कहते थे साइमन सेज स्टैंड अप, साइमन सेज सिट डाउन, साइमन सेज लाफ, साइमन सेज क्राई। तो जब साइमन सेज होता था तो हम वो फॉरन करते थे। सो दिस इज डिराइव फ्रॉम दिस, कि उन्होंने साइमन ने इतना अपने कॉन्फिडेंस में लिया उस बादशाह को, कि अगर वो कहते थे खड़ा हो जा तो वो खड़ा हो जाता था बादशाह, और वो कहते थे बैठ जा तो वो बैठ जाता था। तो एक दिन ये आया कि उन्होंने इन दोनों के बारे में, ये दो अपोस्टल्स जो आए थे, जो झुटलाए गए थे और जो कैद में थे, उनके बारे में दरियाफ्त किया। तो उन्होंने किया कि हाँ वो तो कैद कर दिया मैंने उन्हें। बोले क्यों कैद किया तुमने उन्हें? बोले वो खुदा को मानने के लिए, अल्लाह की इबादत करने के लिए कह रहे हैं, और हम बुतों के मानने वाले हैं। तो कहती ये बुतों से क्या तुम्हें कोई हासिल हो सकता है? ये तुम्हारी बात सुन सकते हैं या तुम्हें कुछ दे सकते हैं? बोले ये तो कुछ नहीं दे सकते। तो कहते क्या वो रसूल कुछ देते हैं? कहते हाँ वो रसूल देते हैं ना, वो रसूल ये करते हैं कि वो रसूल अपने मौजजे से अंधे को बिनाई दे देते हैं और कोढ़ी को शफा याब करते हैं। अब जब ये बात सुनी इन्होंने तो इन्होंने कहा तो फिर तो ये तुम्हारे बुत नहीं कर सकते और ये करते हैं, मतलब ये सच्चे हैं। तो उसने कहा बिल्कुल सच्चे हैं। तो कहते तो फिर इनको रिहा कर दो और ये जो कहते हैं वो मानो। तो वो बादशाह ने उनके कहने पर वो भी ईमान ले आया। सो दिस वॉज द स्टोरी ऑफ दिस 13th एंड द 14th वर्स, जिसका एक बिब्लिकल वर्जन है, लेकिन एक इसका इस्लामिक वर्जन ये है कि जब अगेन आई हैव रेड इट इन द बुक ऑफ अगापोया एंड इट इज ऑल्सो देयर इन हिस्ट्री, द सेकेंड वर्जन ऑफ दिस इज कि जब पैगम्बर इस्लाम मक्के में नमाज पढ़ रहे थे और मौला अली उनके दाएं तरफ, मीन्स ऑन हिज राइट हैंड साइड, मौला अली नमाज पढ़ रहे थे, तो एक मरतबा जनाबे अबू तालिब और जनाबे जाफर तैयार ढूंढते निकले के रसूल अल्लाह कहाँ है और मौला अली कहाँ है। जब ये काबे में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि ये दो इबादत में मुब्तला है। तो जनाबे अबू तालिब से जनाबे जाफर तैयार, आप मालूम है जाफर तैयार जो है मौला अली के बड़े भाई हैं, 10 साल उनसे उम्र में ज्यादा है एंड 20 ईयर्स रसूल खुदा से कम उम्र में। तो कहते जब उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा जनाबे अबू तालिब ने कि ये अपने अल्लाह की इबादत कर रहे हैं और हर परिंदा दो पर से उड़ता है,
एक पर से नहीं उड़ता, लिहाजा अली एक पर है, जाके तुम दूसरा पर बन जाओ तुम्हारे भाई मोहम्मद का। तो वो आके लेफ्ट हैंड साइड पे बाएं तरफ आके उन्होंने भी ये इबादत शुरू कर दी। तो देखिए तैर जो कहते हैं अरबी में, तैर मींस अ बर्ड, इसीलिए उनका नाम हुआ जाफरे तैयार। ही कंप्लीटेड द सेकेंड विंग, ही कंप्लीटेड द सेकेंड विंग ऑफ द सेकेंड विंग ऑफ इस्लाम। और सेकेंड विंग ऑफ इस्लाम में क्यों कह रही हूँ, व्हाट इज द रीजन दैट ही इज कॉल्ड, ही इज कॉल्ड तैयार। उन्हें जाफर तैयार इसलिए कहा गया क्योंकि जनाब अबू तालिब ने उनसे कहा कि तुम दूसरा दूसरा पर बन जाओ जाके तुम्हारे भाई मोहम्मद का। दूसरा रीजन ये था, दूसरा रीजन ये था कि वो एम्बेसडर बने नॉन अरेबिया के। अरब में जो भी दीन फैलाया जाता था, रसूल खुदा जब भी भेजते थे मौला अली को इन अरब, अरेबिया में हर जगह भेजते थे, हर शहर में मौला अली जाते थे, चाहे वो जंग हो, चाहे वो सुलह हो, चाहे कोई भी चीज हो, मौला अली उनके एम्बेसडर और रिप्रेजेंटेटिव बन के जाते थे। लेकिन आउट ऑफ अरेबिया, एथियोपिया जिसे हम कहते हैं एथियोपिया या हबश, अरबी में उसे हबश, उर्दू में उसे हबश कहा जाता है, वहां पर कौन गए थे, जनाबे जाफर तैयार गए थे विद 80 पीपल। तो दैट वाज द फर्स्ट माइग्रेशन, वो फर्स्ट माइग्रेशन था। सेकेंड माइग्रेशन रसूलुल्लाह ने खुद किया मदीने में, लेकिन फर्स्ट माइग्रेशन जो मक्के से हुआ था वो हबश में हुआ था, जो जाफर तैयार ने हेड किया था उस मिशन को। और वो तमाम मर्दों को देखते थे और उनकी बीवी जनाबे फातिमा, सॉरी जनाबे अस्मा जो थी, वो शी वुड लुक आफ्टर द विमेन। सो मेन एंड विमेन हैड ट्रेवल्ड, रेड सी को क्रॉस करके वो लोग एथियोपिया चले गए थे। और लोगों ने रात के वक्त वो निकले थे और सुबह में जब ये लोगों ने पीछा किया था दुश्मनों ने और काफिरों ने उनका, तो उनके पैर, यू नो, जो उनके पैरों के निशान मिले थे, and they were very good foot readers, you know, footprint read करने में the Arabians were expert, क्योंकि they were staying in the desert, to find ways they needed that science. तो उनके कदम दरिया तक गए उन्होंने देखा और उसके बाद में नहीं थे। so that is why afterwards the non-Muslims, they also they traveled and went to Ethiopia. लेकिन आप सब जानते हैं कि वहां का जो बादशाह था, जिसे हम इंग्लिश में निगिस कहते हैं या नजाशी कहते हैं, he gave asylum to these Muslims and he allowed them to stay there in peace because Jafar Tayyar had prayed about Bibi Maryam in the court and he said that we are believers. तो naturally जब उनको वहां पर जगह मिल गई रहने के लिए तो उन्होंने वहां पर इस्लाम फैलाना शुरू किया। तो जाफर तैयार became an ambassador. तो ambassador बोलते ही उसे हैं जो उड़ के जाता है। He became the second wing. One wing is Mawla Ali, that is Arabia. The second is Jafar Tayyar. And the third reason he was known as Tayyar is in the battle of Muta. इतनी बहादुरी से लड़े थे जनाबे जाफर तैयार के उनके दोनों हाथ कलम हो गए थे, दुश्मनों ने उनके दोनों हाथ कलम कर दिए थे। तो क्योंकि उनके दोनों हाथ कलम हो गए थे, पैगंबर इस्लाम बहुत रोए थे और उन्होंने कहा था कि अल्लाह ने जाफर को दो पर अता किए हैं, जमरुद के जेड, ओके, जमरुद के दो पर अता किए हैं जिससे जाफर जो है जन्नत में हर जगह फिरते हैं। सो ही फ्लाइज लाइक अ बर्ड ओवर देयर विद द विंग्स ऑफ एमरल्ड, इसीलिए भी उन्हें जाफर तैयार कहते हैं। नाउ मैंने कहा ना था कि रसूल अल्लाह बिन अल्लाह सेंड टू, दो मैसेंजर्स, तो वो एक, यह मैसेंजर्स डजंट मीन रसूल, रसूल मीन्स एनीबॉडी हु रिप्रेजेंट्स अल्लाह एंड ही इज सेंट बाय अल्लाह। तो पहले रसूल अल्लाह और मौला अली थे और फिर अल्लाह ने स्ट्रेंथन किया उन्हें जाफर तैयार से। अब बात जब आगे चलती है इससे, तो कहते हैं जब खैबर का जमाना आया, दैट वाज द सेवेंथ हिजरी, सेवेंथ हिजरी में जब मौला अली ने खैबर को फतह किया। और आप जानते हैं खैबर फतह करने के लिए मौला ने, रसूल अल्लाह ने क्या पढ़ा था, रसूल अल्लाह ने क्या पढ़ा था, he was waiting for 39 days and there was nobody who could, you know, defeat those people who were the enemies of Islam in Khaybar. So on the 40th night Rasool-e-Khuda ne Nade Ali padhi thi
और जब नादे अली पड़ी थी तो अजगैब से मौला पहुंचे थे. नादे अली पड़ी थी, देयर इज अ डिस्टेंस ऑफ 80 किलोमीटर्स बिटवीन खैबर एंड मदीना. खैबर और मदीना में इतना डिस्टेंस था और मौला अली चश्मे जदन, यू नो चश्मे जदन बोलते हैं ब्लिंक ऑफ एन आई, ब्लिंक ऑफ एन आई में वहां पहुंचे थे. और ये वॉर जो मौला ने जीती थी ये मौजजे की जंग थी. यू नो ऐसे भी मौला ने बहुत सारी जंगें जीती हैं, बट दिस स्पेशल वॉर ऑफ खैबर इज अ, ये एक मौजजे की जंग है क्योंकि मौला ने वहां पर जितने काम किए थे, सबसे पहले तो जहां जो वो वहां पे पहुंचे वो मौजजे से पहुंचे. सेकेंडली जब उन्होंने दरे खैबर उखाड़ा वो भी मौजजे से उखाड़ा क्योंकि वो दर ऐसा था जो 40 पहलवान खोलते थे और बंद करते थे. थर्ड जो उन्होंने मरहब को मारा, मरहब वॉज वन मैन इक्विवेलेंट टू 100 स्ट्रॉन्ग मैन, 100 पहलवान के बराबर था और 100 किलो का वो लोहा पहन के आया था, सर पे उसके खोद था मीन्स हेलमेट और हेलमेट के नीचे पत्थर थे बड़े बड़े, तो उसको तलवार से जुल्फकार से काटना और दो हिस्से कर देना, इट वॉज वो जो वार था ना मौला अली का, वो मौजजे का वार था. और मौला ने ऐसा इसके बारे में इतने सारे लोगों ने दे हैव कंपाइल्ड पोएम्स ऑन इट. और कहा जाता है जब वो वार किया था मौला अली ने तो इतने गैज में किया था कि मौला अली की तलवार जमीन तक पहुंच गई थी और अल्लाह ने हुक्म दिया था जिब्रील को कि जाके पर बिछा दो, नहीं तो मौला की तलवार तहतसुरा तक चली जाएगी. तो वो भी एक मौजजाई बात थी. उसके बाद में जब मौला ने तकसीम किया था सोना, यू नो खैबर इट वॉज अ फोर्ट्रेस विद 7 स्मॉल फोर्ट्स इनसाइड दैट, और वो सारे सोने और दौलत से भरे हुए थे. और मौला अली ने जब वो माले गनीमत भी बांटा था वो भी मौजजे से, सब ने जिसको मौला ने दिया मौला बस उठा के देते थे, लेकिन जिसके पास वो सोना जाता था वो सब एक नापी होता था, उसमें इट यूज्ड टू बी नॉट अ ग्राम मोर नॉट अ मिलीग्राम लेस, इतना. तो दैट इज कॉल्ड द हैंड्स, यू नो उनके भाई हैं क्या है, जाफर तैयार, उनके हाथ के बजाय उन्हें जमरूद के पर मिले हैं. और मौला अली के हाथ खुद दस्ते यदुल्लाही हैं जिस जो फैसला करते हैं और इंसाफ करने वाले हैं, और इस तरह लोगों को उन्होंने सोना बांटा है. और फिर लोगों ने द फैमिली ऑफ द प्रॉफिट हैव सेड, द वाइव्स ऑफ द प्रॉफिट हैव सेड के के अली का इस ये अली ने जो ये जंग जीती है इससे हमारा इकोनॉमिक कंडीशन फाइनेंशियल conditions बिल्कुल चेंज हो गया कि अब हम पेट भर के खजूरें और पेट भर के खाना खा सकते हैं. सो दैट वॉज अली एंड व्हेन ही वन दिस वॉर इन द 7th हिजरी व्हेन द वॉर वॉज वन, रसूल खुदा बहुत खुश हुए, इतने खुश थे रसूल खुदा. और जैसे ही मतलब वो अपनी खुशी का इजहार कर रहे थे उन्हें खबर मिली कि जाफर तैयार जो है वो हबश से वापस आ गए हैं. तो जब उन्होंने ये खबर सुनी वो अपने खेमे से बाहर निकल के आए. पैगंबर इस्लाम से सब लोग खेमे के अंदर उनसे मिलने जाते थे. यू हैव टू मेक द फर्स्ट एफर्ट टू मीट द प्रॉफिट, दैट इज द डिसिप्लिन ऑफ हिज अपोस्टलशिप. लेकिन वो इतने खुश हुए थे उस दिन रसूल खुदा के वो अपने खेमे से निकल के आए थे और वो चल के गए थे जाफर तैयार से मिलने, बिकॉज इट वॉज अ वेरी big mission. It was a very big mission which was achieved by Jafar Tayyar. And it was not only, see, we have lost so much of history क्योंकि इतने दुश्मन बैठे अहले बैत के हुकूमत करने के लिए कि बहुत सारी हिस्ट्री हमारी जो है वो खामोश हो गई, वो बहुत सारी हिस्ट्री जो है वो मिट गई. लेकिन सम प्लेसेस द ओल्ड हिस्ट्रीज द एंशियंट हिस्ट्रीज डू मेंशन कि सिर्फ हबश ही नहीं था जहां जाफर तैयार गए थे, बट हबश के अलावा ही हैड कम अप टिल चाइना एंड जापान इस्लाम को फैलाने के लिए. इसलिए मैंने कहा कि अरब में जो थे वो एक पर जो था वो मौला अली थे, वो जो दूसरा पर जो अरब के बाहर गया था वो जाफर तैयार थे. एंड बोथ वर द सन्स ऑफ जनाबे अबू तालिब. और फिर कहते हैं पैगंबर इस्लाम बाहर निकले खुशी के मारे और कदम बढ़ाते हुए जाफर तैयार के पास गए मुस्कुराते हुए और उन्हें गले से लगा लिया.
गले से लगाने के बाद उनके माथे पे बोसा दिया और जाफर तैयार उनके लिए बहुत सारे तोहफे लेकर आए थे। दैट इज वन ऑफ द यू नो तरीका जिसे कहते हैं ना, एक सुन्नत है रसूल अल्लाह की कि जब भी कोई जहां जाए तो अपने घर वालों के लिए, अपने बुजुर्गों के लिए, अपने बच्चों के लिए वो तोहफे लाता है। ही हैड गॉट ब्यूटिफुल गिफ्ट्स फॉर रसूल अल्लाह फ्रॉम देम। रसूल अल्लाह ने वो गिफ्ट्स को एक्सेप्ट किया, उन्हें उनको गले से लगाया और उन्होंने कहा मुझे आज दो विक्ट्रीज मिली हैं, मुझे आज दो विक्ट्रीज मिली हैं, एक तो खैबर फतह हो गया है और एक जाफर अपने मिशन से वापस आ गए हैं और मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये दो खुशियों में से मैं कौन सी खुशी ज्यादा मनाऊं, कौन सी खुशी ज्यादा मनाऊं। आई एम टॉकिंग अबाउट द टू विंग्स। नाउ आउट ऑफ दीज टू इवेंट्स व्हाट डिड वी गेट? रसूल खुदा के दो पर थे, इस्लाम के वो दो पर थे जिससे उसने परवाज किया, एक अली और एक जाफर। लेकिन हमें कौन सी ताकतें इससे अदा हुई, क्या चीज अता हुई हमें इससे? तो हमें अता हुई इसी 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 वक्त इसी इसके बाद ही रसूल अल्लाह ने इमाम सॉरी जाफर तैयार, हजरत जाफर तैयार को नमाज जाफर तैयार सिखाई थी और कहा था ये नमाज मैंने तुझे अता की है और ए जाफर इस नमाज को जो भी पढ़ेगा और तेरे वसीले से दुआ करेगा, दुआ की थी जाफर तैयार के लिए कि तेरी औलाद में कभी कोई फक्र नहीं होगा, तेरी औलाद में कोई तकलीफ नहीं होगी, तेरी औलाद दुनिया में हमेशा खुशहाल रहेगी। डैट वॉज द दुआ ऑफ रसूल अल्लाह फॉर जाफर तैयार। सो डैट इज वॉट वी गॉट फ्रॉम जाफर तैयार, विच अल्लाह टॉक्स अबाउट द two strengthened with the third. So the two strength which we are talking about, one is the strength of Rasul Allah and one is the strength of Nade Ali. Nade Ali Khaybar mein, aur Nade Ali kise mili? Nade Ali, I have read one of the books, in one of the books it is said that the Nade Ali, जो हम नादे अली पढ़ते हैं, दैट सम देयर आर सम एडिशंस इन नादे अली, क्योंकि जब हम कहते हैं बे अजमतिका या अल्लाह बे नबुवतिका या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोज आर नॉट द ओरिजिनल पार्ट्स ऑफ नादे अली, दो यू कैन से इट ऑफ कोर्स, आई एम नॉट डिनाइंग इट, बट द ओरिजिनल नादे अली दैट वाज प्रेड बाय रसूल अल्लाह वाज नादे अली यन मजहर अल अजायब, कॉल आउट टू अली who displays all the miracles, all the hidden scenes. Tajidhu awnan laka fin nawayib kullu hammim baqammim. You will find him a dispeller of all the pains, of all the troubles you go through. Fin nawayib kulli hammim baqammim. In all, that is what means in all the pains and troubles. Sayanjali. Well, you know what is the meaning of Sayanjali? Help me soon, deliver me soon, take me soon out of this trouble, immediately take me out of this trouble. Why do you think we prayed Nade Ali for immediacy? Because Rasulullah had called him for immediacy. Sayanjali means soon deliver me, immediately relieve me, instantly give me relief. And then said, "Be vilayatika, for the sake of your vilayat, for the sake of your status, Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, adrikni, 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 help me, help me, help me." So these are the two strengths we got from the two wings, which the 13th and the 14th ayat talk about. One, we got the Nade Ali, which is a help for us in this world and in the hereafter. And second is the namaz of Jafar Tayyar, which we pray at the time of difficulties. And the ayata is arsalna ilayhim usnayni fa kazzabuhuma fa azzazna bisalisin fa qalu inna ilaykum mursalun sadaqullahul aliyul azim walhamdulillahi rabbil alameen سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين والسلام